आज का वीडियो होने वाला है फुल सर्विस पे एक्टिवा की। आप देख सकते हैं ये मैंने ऑयल परचेज़ किया है 252 रुपीज़ कुछ लिखा हुआ है होंडा का ओरिजिनल सर्विस सेंटर से। ये इसका एयर फिल्टर पे 180 लिखा है, ये भी होंडा के जेन्युइन पार्ट है। एंड ये साइलेंसर की है, इसकी कवर आता है प्लास्टिक का, ये 33 रुपीज़ का। ये भी परचेज वहीं से किया है, जेन्युइन है। तो ये 3 पार्ट चेंज होंगे सर्विस में, और बाकी सर्विस किस तरह क्या होएगी आपको पूरा दिखा देंगे वीडियो। गाइस चलते हैं सर्विस की तरफ। सो गाइस जैसा कि आपने देखा, सबसे पहले इसको ओपन करना अपन को 3 नट हैं, तो तीनों नट ओपन हो चुके हैं। एक यहाँ पे है, ये ओपन हो गया। अब ये ओपन करने के बाद अपन ने इसको ओपन कर दिया है, कवर को थोड़ा ऊपर कर दिया है। अब इसका दूसरा काम है कि अपन को जो अपन वो पार्ट लाए थे साइलेंसर का वो लगाएंगे, तो उसके लिए अपन ने वो खोल दिया उसको। उसके बाद थोड़ा ये बैंड भी हो रहा था, तो इसको हथौड़े से मार के थोड़ा सीधा कर देते हैं। तो ये सीधा हो चुका है जैसे कि आप देख रहे हैं। अब ये पार्ट खोल करके जो अपन जेन्युइन पार्ट लाए थे, प्लास्टिक का कवर है जो साइलेंसर का, वो इसमें लगा देते हैं। ये 33 जैसा ये खुल चुका है, ये इस तरह से कुछ फिट हो जाएगा इसमें नट लग करके। जो बाजार में जैसे रहेगा ना वही पहले इसमें रबड़ के गुट्टे लगेंगे अंदर की साइड, उसके बाद इसमें नट लगेगा। तो पहले रबड़ के गुट्टे इसमें फिट कर देते हैं। इसको अपन को ये फिट करना पड़ेगा। जैसा कि देखा आपने, सारा प्रोसेस हो रहा है। अब इसको फिट कर देते हैं, रबड़ के गुट्टे फिट हो चुके हैं। अपन इसको टाइट करें, देन इसके बाद है अपनी बारी एयर फिल्टर की। तो इसको ओपन कर लेते हैं हम सारे स्क्रू। देखिए आप देख रहे हैं ओपन हो रहे हैं, यहाँ से कराओ। एक एक करके सारे अपन लूज़ कर लेते हैं, इसको खोल लेते हैं। सारे ओपन करने के बाद में ये कवर बाहर आ जाएगा। इस साइड का भी खोल लेते हैं। तो जैसे ये सारे नट खुलेंगे तो ये ओपन हो जाएगा पूरा कवर, और उसके बाद जो एयर फिल्टर है इसमें फिट हो रखा होगा वो पुराना वाला अपन निकाल देंगे। पुराना वाला निकालने के बाद में आपको इसकी कंडीशन भी दिखाएंगे, कैसा क्या रहता है वो, कितना फ़र्क है दोनों में, आप खुद फील कर सकते हैं। तो इससे गाड़ी के पिकअप में काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो सारे स्क्रू खुल चुके हैं, अब इसको हटाते हैं कवर को। तो ये कवर निकल चुका है। अब इसका एयर फिल्टर कंडीशन भी दिखाते हैं आपको। ये एयर फिल्टर निकल चुका है यहाँ से, यहाँ फिट होता है। तो गाइस देखिए, आप इसकी कंडीशन देखिए, इसकी कंडीशन देख पाते हैं कितना ज़्यादा गंदा हो चुका है, ये बेकार हो चुका है। इसको इसके बाद में ये क्लीन नहीं होता है, इसको ये रिप्लेस ही होता है। 180 रुपये का पार्ट आया था, ये मैंने आपको जैसे बताया था, जेन्युइन होंडा का शोरूम से, सर्विस सेंटर से लिया था। ये जो नया वाला है वो लगा देते हैं इसमें। तो चलिए अब इसको खोल देते हैं, जेन्युइन पार्ट है ये भी। अब इसकी कंडीशन देखिए आप, कितना नया है ये, उसमें कितना फ़र्क है। ये यहाँ पे ऐसे इस तरह से फिट हो जाएगा। उसके बाद वो कवर लग करके सारे स्क्रू इसमें लग जाएंगे, जैसा कि आपने देखा। ये फिट हो चुका है।
अब ये कवर फिट हो जाएगा। तो कवर भी अपन ने साफ़ कर दिया है। और अच्छे से साफ़ कर देते भैया हैं। डायरेक्ट स्विच करके देख भैया। कवर साफ़ करने के बाद में इसको फिट करेंगे अपन। क्या सो गाइस ये अपन फिट हो चुका है, देख सकते हैं आप इस तरह से कुछ। अब देन नेक्स्ट बारी है इसकी। यहाँ से इसको खोलेंगे कार्बोरेटर को। तो इस कार्बोरेटर खोलने के लिए पहले ये वाली पिन ढीली करनी पड़ती है। वो पिन ढीली करने के बाद में ये जो नट ढीला कर रहे हैं इसको हटाना पड़ता है। डायरेक्ट करने के बाद वायर जोड़ना पड़ेगा। ये एक्सीलेटर वायर है, हाँ ये देख सकते हैं आप, यहाँ से हट चुका है। ये हटाने के बाद में अब इसको कार्बोरेटर को अपन हटा देंगे। और उससे पहले ये भी हटाएगा, लूज़ हो गएगा। तो कार्बोरेटर भी क्लीन करेंगे अपन इसको खोल करके अच्छी तरह पेट्रोल से। ये निकल चुका है, देख सकते हैं आप। अब इसको कार्बोरेटर खोलेंगे अपन। कार्बोरेटर खोलने से पहले अपन ये कर लेते हैं, इसका इतना ऑयल निकाल लेते हैं पुराना वाला। जैसे कि आपने देखा वो नट खोला अपन ने और ये ऑयल ड्रेन हो रहा है सारा। पुराना वाला कितना काला हो चुका है, ये देख सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा काला है। इसके बाद इसका अपन कर लेंगे अपन नट लगा करके वापस। और यहाँ से इसको ये कार्बोरेटर क्लीन हो रहा है साथ ही साथ में, और ऑयल भी नया वाला डल रहा है, देख सकते हैं आप। ये पेट्रोल से क्लीन हो रहा है पूरा और वापस फिट हो रहा है कार्बोरेटर जो खोला था। इसके बाद इसको भी पेट्रोल से क्लीन कर लेंगे एक बार। मेरा छोटा होगा, कपड़ा मार देंगे। मगर आंखें कदम जाना कौन कौन सी बीमारी हो गई भैया, इतनी सारी बीमारी हो गई कि बस तो थोड़ा साफ कर लेते हैं। दोनों तो आंखें बनवा ली शुक्र। तो चलिए दोस्तों इसको फिटिंग देख लेते हैं। आप कार्बोरेटर फिट हो रहा है अपना वापस से। गाइस आपको इंजन का नॉइज़ आवाज़ और सुना देते हैं। सो गाइस इसके पास कैसा क्या है। बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं है इंजन में, देख सकते हैं आप। गाड़ी स्टार्ट है अभी और कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि आपने देखा गाड़ी बढ़िया हो चुकी है एकदम। तो गाइस जैसा कि आपने देखा गाड़ी की फुल सर्विस हो चुकी है। वॉशिंग भी हो चुकी है गाड़ी की, देख सकते हैं आप। ये अपन ने एक पार्ट नया डलवाया था, ये रहा, आपको पूरा दिखाई देता है। इंजन ऑयल यहाँ से चेंज हुआ था और एयर फिल्टर ये खुल करके चेंज हुआ था, ये भी मैंने आपको दिखा दिया है। बाकी पूरा आपको कार्बोरेटर वगैरह सब क्लीनिंग हो चुकी थी, सब दिखा दिया था। और टोटल सारा काम हो चुका है गाड़ी में। तो आपको अगर वीडियो पसंद आया था हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट सब करें और बेल आइकन को भी दबाएं तो सब्सक्राइब बटन के पास में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। इसमें टोटल लगभग मैंने जैसे कि मैं आपको प्राइस बता दिया है। एयर फिल्टर 180 समथिंग और 252 का इसका इंजन ऑयल और 33 का वो वाला पार्ट जो मेरा डैमेज था वो साइलेंसर के ऊपर की ये, और 250 रुपीज़ इसकी सर्विस चार्ज लगा है। तो ये सब लगा है इसकी टोटल सर्विस में। सर्विस कॉस्ट जनरली इतनी आती है, काफ़ी बढ़िया चल रही है अब गाड़ी।
और वाइब्रेशन वगैरह सब बंद हो चुकी है। तो गाइज़ ये था आज की वीडियो, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइज़।